बुरी हालत है भाई गाड़ी की। स्टेबल नहीं है। गाड़ी की busking, saxophone sound never busting, steady hustling, just then, around the corner, King Claude, he's addicted to buying lottery tickets, it's probably a sickness, but as the morning sun broke over the roof, it caught Claude in a moment of truth, he opened his scoop, the fast stack of tickets from a plastic sack, bid it farewell, and as he stepped out the stairwell, his stare fell, on the busk his hat, it had a 5 in it, strange world, both of them just trying to survive in it, one man's treasure is another man's sickness, drop the scratch tickets in the hat and his spirits lifted, that's when the sax man picked the tickets. ऑलराइट एवरीवन, सो अभी हम लोगों के पास मेनली 2 काम है। एक तो गाड़ी की साफ़ सफाई कराना है, दूसरा अपने हुलिये को थोड़ा सा लुक देना है। अभी जो हम वेट कर रहे हैं वो हमारे फ्रेंड लखन का कर रहे हैं। देयर आफ्टर हम जाएंगे कार वॉश के लिए। उसके बाद हमें कुछ तैयारियां करनी है रक्षाबंधन की। सो अभी के लिए तो बस यही है, बाकी जो भी होगा हम आपके साथ अपडेट करते रहेंगे। सो बने रहिए हमारे साथ। थैंक यू। तैयार सेंट्रल इंडिया सलोन। वाह जी, 2 प्लेट लगा दो। तो इससे पहले जहाँ हम गए थे वहाँ पे तो नंबर आना था 2 घंटे के बाद। तो अभी हम लोग आ गए हैं सिटी सेंटर पटेल नगर के सेंट्रल इंडिया के ब्रांच में। आई होप यहाँ पर ज़्यादा भीड़ ना हो, क्योंकि रक्षाबंधन है तो भीड़ थोड़ी ज़्यादा है आजकल। टिप्पी नहीं तो कुछ भी नहीं। तो अभी हम लोग अंदर जाके पता करके आए हैं और यहाँ पर भी भीड़ बहुत है। कम से कम 2 घंटे का वेटिंग है यहाँ पर। बट अभी हम लोगों ने डिसाइड किया है कि हम यहाँ वेट करेंगे और अपना लुक चेंज करके यहाँ से जाएंगे। तो देखिए आगे क्या होता है। Fear in check or you'll be a goner. Improvise and connect like a street performer. Yeah, can't see what's around the corner. Life's a mystery that you need to ponder. Gotta live what you believe and do what you wanna. Gotta give to receive like a street performer. Yeah, he was one of them cats hanging around the corner with an upturned hat, down on the ground trying to catch some cash. Busking, saxophone sound never rusting, steady hustling. Just then, around the corner, King Claude, he's addicted to buying lottery tickets. It's probably a sickness, but as the morning sun broke over the roof, it caught Claude in a moment of truth. He opened his scoop, the fast stack of tickets from a plastic sack, bid it farewell, and as he stepped out the stairwell, his stare fell on the busk his hat, it had a 5 in it. Strange world, both of them just trying to survive in it. थैंक यू सो मच। क्या नाम भैया? अदनान ने हमारे हेयर कट किया, बहुत अच्छा लगा। थैंक यू भाई, बहुत जल्दी फिर से मिलेंगे। थैंक यू। तो बहरहाल अभी हम लोग आ चुके हैं परम रेस्टोरेंट में, क्योंकि लड़का तो बहुत अच्छा ही है बट इसको एक बुरी आदत है कि चाय बहुत पीता है। यहाँ पर एक स्टॉप लिया है, चाय ऑर्डर कर दी है। हमारे साथ में एज यूजुअल हमारे लखन भाई हैं। देख रहे हो लड़के को, देख रहे हो क्या लुक है यार, बेहतरीन। ऐसे ही लोग रखा करो। चाय पीजिएगा गाइस, चाय परम की चाय विद एक्स्ट्रा शुगर एंड एक्स्ट्रा कुकीज।
so why fight it? The moment's golden, souls and minds united. Then it's broken and she's walking past, but his eyes open, scoping the phone number she dropped in the hat. Now how about that? It's all in the game. Switch from Cannonball to Train, it was calling his name. Small change jingled, then a man dropped singles. He kept blowing, hoping the cash is stacked like a can of Pringles. Then around the corner ran a street kid, grabbed a fat handful from the hat, then the thief split. No secret, that's a stone cold bummer, but he only wondered if he still had that phone number. But you can't see what's around the corner. Time's like a thief and it creep up on. तो लगन भाई कैसी लगी आपको यहाँ की चाय? सर्दियों में आएंगे अपन यहाँ चाय पीने, ठीक है? टेस्ट है, स्ट्रॉन्ग चाय है। हम लोग बैठे हुए हैं अभी परम फास्ट फूड पे ग्वालियर में। तो जो भी हमारा भाई इंटरेस्टेड हो यहाँ पे आकर चाय ट्राई करें। हाँ, आप कुछ कह रहे थे? मैंने कहा क्वालिटी भी है और बजट में भी है। बजट कितना है वो हम बताएंगे नहीं अभी आपको, वो आपको यहाँ आके ट्राई करना चेक करिए। लेकिन बजट में है आपको नहीं, बट ऐसा नहीं है, कई लोगों के लिए बजट आप हो सकता है, कई ये कहे, कोई ये कहे क्या तुम तो कह रहे थे बजट में, ये तो बहुत महंगी चाय है, हो सकता है। जब क्या है प्लेस के हिसाब से वेरी करता है। लखन भाई जाते हुए और हम भी यहाँ से प्रस्थान करेंगे अपने घर की तरफ। ये रक्षाबंधन पे सेंट्रल जेल पे इतनी भीड़ रहती है। क्या होता है कि रक्षाबंधन पे जो कैदी यहाँ पर कैद रहते हैं, उनकी बहनें भी राखी बांधने के लिए आती हैं। तो रक्षाबंधन या भाई दूज पर अक्सर यहाँ पर यही माहौल रहता है, काफ़ी भीड़ और काफ़ी ट्रैफिक, चारों तरफ दूर दूर से लोग आते हैं राखी बांधने के लिए। अभी हम लोगों ने अपना हेयर कट करा लिया, चाय भी पी ली और लंच भी कर लिया। अब एक ही काम रह गया है, वो है कार वॉश कराना। उसके बाद हमारा अभी का प्रोसेस जो है वो यहाँ पर एंड हो जाएगा। तो लेट्स सी कि वहाँ पर ज़्यादा भीड़ ना हो, क्योंकि फेस्टिवल है तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला एरिया रहता है चारों तरफ। तो अभी जाके थोड़ी देर में फिर मालूम चल जाएगा। That fear in check or you'll be a goner. Improvise and connect like a street performer. Can't see what's around the corner. Life's a mystery that you need to ponder. Gotta live what you believe and do what you wanna. Gotta give to receive like a street performer. It was one of them days around the corner. The sun blazed like a sauna. He saw the sun rays shine on her like limelight. He started killing it like cyanide. She's feeling it, the vibe's right. Tight connection like they psychic, so why fight it? The moment's golden, souls and minds united. Then it's broken and she's walking past, but his eyes open, scoping the phone number she dropped in the hat. Now how about that? It's all in the game. वही टंकी फुल कर देना पेट्रोल। From the hat, then the thief split. No secret, that's a stone cold bummer. But he only wondered if he still had that phone number. But you can't see what's around the corner. तो दोस्तों फाइनली कार वॉश हो चुकी है, हेयर कट हो चुका है, हम अपने घर की तरफ बढ़ रहे हैं। अब बस एक काम रह गया है, वो है हमारी डेंटिंग पेंटिंग, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो गई। ग्वालियर शहर में गर्मी बहुत भयंकर है, तो अब हमें अपनी हालत को थोड़ा सा सुधारना है, नहाना है, फ्रेशन अप होना है और फिर जाके इस वीडियो को एंड करेंगे। तो अभी तक आई होप आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा एंड अगर आ रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें, कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट कर दें और अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। राइट, हम अपने घर की तरफ प्रस्थान कर चुके हैं। Keep that fear in check or you'll be a goner. Improvise and connect like a street performer. Yeah, can't see what's around the corner. Life's a mystery that you need to ponder.